मम्मा को बुलाओ, मम्मा को। ट्यों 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 करो, फिर करो। मिठी, लवू, लवी। हाय फ्रेंड्स, ये मिठी है, ये बीच में जो बैठा है ये लवू है और ये लवी है, और अभी ये साथ बैठे हुए हैं। देखो मैं इनको कमरों में, ये लवू की नेचुरल वॉइस है। लवू, साउंड अच्छा है ना? लवू, अभी मिठी नहीं बोली। मिठी आप भी बोलो। मिठी, मिठी बेटा। ये लवी है, ये भी हैंड टाइम है। ये लवू की नेचुरल वॉइस देखिए फ्रेंड्स, शोर मचाया हुआ है इन्होंने आज। इसको चिल्लाने में बड़ा मज़ा आ रहा है। क्या खाओगे? नाई नाई करनी है आपने? देखो ये नाई नाई के लिए बोलेंगे इसको तो अपनी मुंडी ऐसे ऐसे झटकेगा। लवू चलो नाई नाई, चलो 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 नाई नाई करेंगे। नाई नाई करनी है आपने? नाई नाई। और ये लवी, लवी हमारी थोड़ी सी पतली है बट ठीक है। मिठी थोड़ी सी शरारती है, मिठी सबसे लड़ती है। ये तो सबसे लड़ते हैं, ये तीनों ही लड़ते हैं। लवी, लवी, लवू, लवू फिर से बोलो। ट्यों ट्यों ट्यों। पापा को बुलाओ, पापा को। पापा बुलाओ। ये देखो शुरू। बस अभी ये खाना खाएंगे। अभी मैं इनको बॉइल्ड राइस खिलाऊंगी, खाली चावल, वो भी थोड़े से, ज़्यादा नहीं। इनको पसंद है उबले हुए चावल, तो मैं अभी इनको उबले हुए चावल खिलाऊंगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और कुछ भी पूछना हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय बाय।